हेलो गाइस, फिर से स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे मैंने लहसुन छील लिया हूँ और कुछ प्याज काट लिया हूँ दोस्तों। और इसमें थोड़ा सा मैं अजवाइन भी मिलाने वाली हूँ। ये है अजवाइन। तो इसमें मैंने अजवाइन मिला दिया है। तो दोस्तों मेरे हस्बैंड डेली फ़ोन करते हैं और बोलते हैं इसको बनाओ और खाओ, तो बनाती नहीं थी लेकिन तो दोस्तों ये है सरसों का तेल। तो दोस्तों ये है सरसों का तेल। इसमें मैं सरसों का तेल डालूंगी। इतना ठीक रहेगा। तो अभी इसको मैं पकाऊंगी। तो दोस्तों इसको अभी मैं पका रही हूँ, सरसों का तेल को। इसमें प्याज है, अजवाइन है, लहसुन है। इधर देखिए दोस्तों, मेरा बाबू खेल रहा है। डायनासोर है ये सब हमारा। कहाँ डायनासोर है? ये सब जो पत्थर है, जो पत्थर आता है, तो हमने पत्थर वाला डायनासोर सब दिखा था, हमने नीचे पत्थर उठा के डायनासोर बना लिया। तो फिर गंदा किस लिए हो रहा है? आओ अंदर आओ। अरे देखो, गंदा नहीं हो रहे हैं। तुम्हारा हाथ में माटी सटी हो जाएगा, तुम हमको बिस्तर में हम तुमको नहीं उठाएंगे। आ जाओ, आ जाओ, जल्दी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। तो दोस्तों इधर देखिए, मेरा लगभग ये होने वाला है अभी। ये जो गरम कर रहे हैं दोस्तों हम, जो तेल है लहसुन प्याज अजवाइन का, इस तेल से मालिश करने से भी आराम होता है और इस तेल को और इस लहसुन प्याज को खाने से भी आराम होता है। तो मैं इसको अभी खाऊंगी बनाने के बाद में। तो दोस्तों ये बन चुकी है, अभी इसको उतारेंगे। तो दोस्तों थोड़ा इसको ठंडा होने देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इधर में ये है, ऐसे करके दिखा दे रही हूँ मैं। प्याज लहसुन और अजवाइन है। तो इसमें तेल भी काफ़ी सारा तेल दिया है मैंने। तो इसको अभी खाऊंगी। खांसी थोड़ा ज़्यादा ही बढ़ गया है दोस्तों, तो ये खांसी को कमाने के लिए अभी मैं लहसुन अजवाइन और प्याज इसको भी खाऊंगी। कड़ा भी पीऊंगी शाम को। इसको खा के देखते हैं आराम मिलता है कि नहीं। ठंडा तो इतना ज़्यादा है नहीं, गर्म है। अगर मुझे ठंडा लग गया मतलब पानी की वजह से दोस्तों। देखिए मैं ख़त्म करने वाली, थोड़ा सा बचा है, ये भी ख़त्म हो जाएगा। पूरा आधा कटोरी था, खा के ख़त्म हो गया। बीच में फ़ोन आया था तो फ़ोन में बात करके खा दिया। इसको खा के आराम से मैं सो जाऊंगी। दोस्तों ये वाला तेल देकर ना मालिश करने से भी आराम होता है। तो मैं खुद से अपना शरीर को मालिश नहीं कर सकती हूँ। पूरा तेल ही मैंने खा दिया। आप लोग यही सोच रहे होंगे मैं दवा क्यों नहीं खा रही हूँ। तो दोस्तों मुझे दवा खाने में बहुत ज़्यादा डर लगता है। बीमार होने से, दवा से, हॉस्पिटल से, डॉक्टर से, ये सब चीज़ों से मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है दोस्तों। तो इसीलिए घर का चीज़ में ये सब यूज़ कर रही हूँ ताकि बीमार ठीक हो जाए। और अगर ठीक नहीं हुआ
हस्बैंड आने से तो जोर जबरदस्ती डॉक्टर के पास ले ही जाएंगे, लेकिन मैं जाना नहीं चाहती हूँ, दवा नहीं खाना चाहती हूँ दोस्तों। मैं दवा खाना ही नहीं चाहती हूँ, मैं दवा पसंद नहीं है मुझे। देखो दोस्तों पूरा ख़त्म कर दिया मैंने। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। तो नेक्स्ट मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, और तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।